हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गैस? आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तो मैं देखिए समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P2 Pro डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P2 Pro डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें? तो गैस यहाँ पर मैं उस को 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपकी लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, या हमसे कोई छेड़खानी होगी जिसकी वजह से स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है, या किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आने लगा है, या किसी भी वजह से आपके स्पीकर की आवाज़ रुक गई है या कम आ रही है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें? A to Z स्पीकर रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस छोटी सी वीडियो को एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पे आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सब सेटिंग आपको फॉलो करना है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गई यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, Realme के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आए थे जिसके समय काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है कि अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देंगे। तो आपको सिंपली नेक्स्ट अपडेट को चेक कर लेना, दूसरा आ गया है कि नहीं आया है। देन आपको ऊपर की साइड आना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना। एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस का, नीचे की साइड आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। यहाँ से क्या कर सकते हो, आप अपने मोबाइल में एक स्पीकर को बंद भी कर सकते हो, ठीक है। ये होता क्या है, दो स्पीकर के लिए होता है, वैसे एक स्पीकर को बंद कर सकते हो। एक ही डिवाइस में स्पीकर है तो उसे तो आप बिल्कुल भी बंद कर सकते हो, पूरे स्पीकर को मोबाइल में। तो आप क्या कर सकते हो, आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो उसे आपको बीचों बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अगर बाई चांस किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है बीचों बीच में, फिर भी स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, आ नहीं रही है, तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीच बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो आपको इसे एक बार हिला देना है, यानी कि अपडेट हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको सिंपली आना है बैक। अब किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी साउंड कम आ रहा है, या स्पीकर में पानी चला जाए, तो कैसे निकालें? तो आपको सिंपली एक गूगल पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे। जैसे ब्राउजर पे जाओगे, यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना है फर्स्ट नंबर पर ही। जैसे फर्स्ट नंबर पर क्लिक करोगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ऊपर करना है आपको, ये आपको वो दिखाई दे रहा है बटन सा बॉर्डर सा निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। ऐड वगैरह आ सकते हैं, ऐड को आपको हटा देना है, क्योंकि देखो गूगल पर है हम, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा आपका मोबाइल ही। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आप ऐसे क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से आवाज़ आने लगेगी। पता नहीं जैसे मैंने इस पर क्लिक किया आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, बट जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी तेज़ी से साउंड होगा, और आपको लगातार 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना है, स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से आवाज़ आने लगेगी। एंड मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, बाई चांस अगर आपको आवाज़ नहीं आई होगी तो आप इसी ट्रिक को फॉलो करना। इस पर क्लिक करोगे तो ऑन होगा, इस पर क्लिक करोगे तो ऑफ होगा। एंड देख सकते हो मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है जिसकी वजह से साउंड है मुझे नहीं आया। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस।